नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना फार्मासिस्ट चैनल में स्वागत करता हूं। मेरा नाम नवीन सक्सेना है और मैं एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हूं। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं चेस्टोन कोल्ड टैबलेट के बारे में। चेस्टोन कोल्ड टैबलेट को सिप्ला द्वारा इंडिया में बनाया जाता है। ये 10 गोली की पैकिंग में आती है और इसका प्राइस है 42 रुपीज़। चेस्टोन कोल्ड टैबलेट को नॉर्मल कफ एंड कोल्ड में और उससे जुड़े हुए लक्षणों में प्रिस्क्राइब किया जाता है। जनरली जब सीज़न चेंज होता है या कुछ एलर्जी होती है तो गले में दर्द होता है, गले में खिचखिच होती है, सर्दी होती है, आपकी नाक बंद होती है, सर में दर्द होता है या साथ में हल्का बुखार भी होता है, ऐसे में चेस्टोन कोल्ड को प्रिस्क्राइब किया जाता है, यूज़ किया जाता है और इससे बहुत अच्छे और तुरंत रिजल्ट मिलते हैं। चेस्टोन कोल्ड टैबलेट में सेट्रिजिन होता है, फिनाइलेफ्रिन होता है और पैरासीटामोल होता है। सेट्रिजिन क्या काम करता है? ये एक एंटी एलर्जी का काम करता है। अगर आपको एलर्जी की वजह से सर्दी हो रही है, गले में खिचखिच हो रही है, तो सेट्रिजिन उससे तुरंत आराम दिलाता है। और फिनाइलेफ्रिन एक डीकंजेस्टेंट है। अगर आपकी नाक बंद है या नाक में कंजेशन है, चेस्ट में कंजेशन है, तो उसको कम करने में फिनाइलेफ्रिन बहुत मदद करता है। और साथ में पैरासीटामोल जो एक एनाल्जेसिक है और एंटीपायरेटिक है, मतलब ये बुखार को भी कम करता है और साथ में दर्द को भी कम करता है। इस तरह से तीनों ड्रग मतलब सेट्रिजिन, फिनाइलेफ्रिन एंड पैरासीटामोल मिलके चेस्टोन कोल्ड टैबलेट को एक बेस्ट टैबलेट बनाते हैं कफ एंड कोल्ड रिलीफ के लिए, जो ना सिर्फ सर्दी, कफ और उससे जुड़े हुए सिम्टम्स में तुरंत आराम दिलाता है, बल्कि बुखार और सर दर्द को भी, बॉडी एक को भी बहुत जल्दी कम करता है। जनरली चेस्टोन कोल्ड टैबलेट को डॉक्टर दिन में 2 बार लेने की सलाह देते हैं। आप चेस्टोन कोल्ड टैबलेट को खाने से पहले या खाने के बाद कभी भी ले सकते हैं। वैसे तो चेस्टोन कोल्ड टैबलेट काफ़ी सेफ मेडिसिन है, लेकिन फिर भी कुछ कॉमन साइड इफेक्ट जैसे कि नौशिया होना, वॉमिटिंग होना, पेट में दर्द होना या आपको काफ़ी नींद आना, ऐसे कुछ साइड इफेक्ट देखे गए हैं। आपको चेस्टोन कोल्ड टैबलेट के यूज़ के दौरान खूब सारा पानी पीना चाहिए और डॉक्टर ने आपको जितने दिन चेस्टोन कोल्ड टैबलेट लेने के लिए सलाह दी है, आपको उतने दिन ही चेस्टोन कोल्ड टैबलेट का सेवन करना चाहिए। चेस्टोन कोल्ड टैबलेट सिर्फ एडल्ट्स के लिए है और इसका उपयोग बच्चों के लिए नहीं करना चाहिए। अगर आपकी सर्दी खांसी चेस्टोन कोल्ड टैबलेट के यूज़ के बाद भी ठीक नहीं होती है तो आपको तुरंत डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए। तो मैं आशा करता हूँ आप चेस्टोन कोल्ड टैबलेट का उपयोग बताए हुए तरीके से करेंगे और अगर आप इसका उपयोग बताए हुए तरीके से करेंगे तो आपको एलर्जी, कफ, एलर्जी वाली सर्दी, उससे जुड़े सिम्टम जैसे कि नाक बहना, नाक बंद होना, छींके आना, सर में दर्द होना, बॉडी एक होना, स्पेशली जो वायरल फीवर है जैसे कि कोरोना में भी चेस्टोन कोल्ड बहुत इफेक्टिव है। और जो सर्दी, गले में खिचखिच, नाक बंद होना, नाक से पानी आना, जो कोरोना के सिम्टम है, उसमें भी चेस्टोन कोल्ड टैबलेट बहुत इफेक्टिवली आराम दिलाता है और आपकी ये प्रॉब्लम बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। तो मैं आशा करता हूँ आपको चेस्टोन कोल्ड के बारे में ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो आप इसको लाइक करिए वीडियो को, और जिन लोगों को इनको ज़रूरत है उनके साथ ये वीडियो शेयर भी करिए और मेरे चैनल आपका अपना फार्मासिस्ट को सब्सक्राइब भी करिए। धन्यवाद।